यूनिट नंबर 1 टॉपिक अ नाइट इन जून पेज नंबर 9 लास्ट पैराग्राफ स्टार्ट द वर्ड मीनिंग कुकू कोयल रिपीट करें ज़रा मेरे साथ बच्चों कुकू कोयल थ्रेशिस छोटी चिड़िया नाउ रिपीट प्रीवियस वर्ड कुकू कोयल थ्रेशिस छोटी चिड़िया विंड हवा प्रीवियस वर्ड कुकू कोयल थ्रेशिस छोटी चिड़िया विंड हवा गैशेस बहना नाउ स्पीक विथ मी गैशेस बहना रिपीट प्रीवियस वर्ड कुकू कोयल थ्रेशिस छोटी चिड़िया विंड हवा गैशेस बहना फिल्स भरना रिपीट आफ्टर मी स्टूडेंट्स फिल्स भरना नाउ कम टू द प्रीवियस वर्ड कुकू कोयल थ्रेशिस छोटी चिड़िया विंड हवा गैशेस बहना फिल्स भरना नाउ स्टार्ट द ट्रांसलेशन लास्ट पैराग्राफ देयर्स कुकू एंड वन और टू थ्रेशिस एक कोयल है और दो छोटी चिड़िया देयर्स कुकू एंड वन और टू थ्रेशिस एंड अ फार ऑफ विंड दैट थ्रेशिस एंड अ फार ऑफ विंड दैट थ्रेशिस और दूर की एक हवा जो तेज आती है एंड अ साउंड ऑफ वाटर दैट गैशेस एंड अ साउंड ऑफ वाटर दैट गैशेस और पानी की आवाज़ जो बहता है एंड अ साउंड ऑफ वाटर दैट गैशेस नेक्स्ट एंड द कुकूज सोरिंग क्राई एंड द कुकूज सोरिंग क्राई और कोयल की आला तर आवाज़ एंड द कुकू सर्विंग क्राई एंड द कुकू सर्विंग क्राई नेक्स्ट फिल्स ऑल द होल ऑफ द स्काई फिल ऑल द होल ऑफ द स्काई होलो ऑफ द स्काई फिल ऑल द होलो ऑफ द स्काई सारे आसमान की जोफ जो भर देती है Fills all the hollow of the sky. Now come to the previous lines. The sun has long been set. The stars are out by toes and trees. Our little birds are peeping yet among the bushes and trees. There's cuckoo and one or two thrushes and a far off wind. That rushes and a sound of water that gushes and the cuckoo's soaring cry fills all the hollow of the sky.